हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज के वीडियो में हम जानेंगे स्नोर का हिंदी और इंग्लिश मीनिंग या अर्थ क्या होता है। स्नोर, इसका हिंदी अर्थ है सोते सोते चूकना। खर्राटा, सोते समय नाक से शब्द निकालना। सोते सोते चूकना, खर्राटा, सोते समय नाक से शब्द निकालना। वहीं इसका इंग्लिश मीनिंग है ब्रेथ नॉइजली थ्रू योर नोज एंड माउथ while you are asleep. Breath noisily through your nose and mouth while you are asleep. एक एग्जाम्पल से समझते हैं इसे। एग्जाम्पल, I actually find that having this once keeps me snore free for up to a week. यहाँ पे स्नोर का मतलब है खर्राटा। उदाहरण, मुझे वास्तव में पता चला कि इसे एक बार करने से मुझे एक सप्ताह तक खर्राटे मुक्त रहते हैं। इसी के साथ आज के वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।